पंजाब लुधियाना लुधियाणा रेलवे स्टेशन तो एक हैरानीजनक घटना सामने आई है प्लेटफार्म नंबर छे देुटओवर ब्रिज पंद्रह साल लड़की चढ़ गई हाई टेंशन तार दे कोल लड़की नू लटक दी देख लोका ने रौला पाया लोगों की भीड़ा होंख के जी आर पी और आर पी एफ पुलिस मौके ते पहुंच गई पुलिस ने प्लेटफार्म नंबर पांच छे दया हाई टेंशन तारा नू बंद करवा दिता एक घंटे की कोशिश तो बाद लड़की हेठा उतारिया गया करीब एक घंटे तक चली जहत तो बाद लड़की काबू करके हेठां लिया गया उसू सिविल हस्पता च दाखिल करवाया गया है जानकारी दड़की मां सुनीता ने दस्या कि वह करीब एक महीना पहला पिंड तो आई सी मूल रूप तो उत्तर प्रदेश की रहने वाली है वह लुधियाणा पिंड सुनेत अपने परिवार नीती है उसने चार बच्चे तीन पुत्री घर सफाई का कम करती है उसकी बेटी पिंकी खुद लोगों के घर च सफाई का कम करते हैं अज उसकी लड़की पिंकी घर तो कम ते गई सी। पर अचानक उसू उसकी सहेली राधा का फोन आया जिसने उसू दस्या कि पिंकी रेलवे स्टेशन गई है जदों तुरंत रेलवे स्टेशन ते पहुंची तो देखिया कि पिंकी प्लेटफार्म नंबर छे देते पैदल जा रही थाल मारन की कोशिश कर रही स पुलिस मुलाज़मा ने मौके ते पहुंच के बचा कारज चलाया जिमें पुलिस मुलाज़मा ने पिंकी बचाने लत्थ हिलाए तो वह अपनी थां तो खिसक के किसी होर थान चली गई कई लोगों ने उसनों समझा तो बाद दो किते हेठां आ गई रेलवे स्टेनते डाक्टर की टीम बुलाई गई फिलहाल पुलिस रेलवे स्टेशन देवी की जांच कर रही है कि लड़की ओवरब्रिज तबें चढ़ी ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਆਰਪੀਐਫ ਦੀ ਇਹ ਵੀ ਵੱਡੀ ਲਾਪਰਵਾਹੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਓਵਰ ਬ੍ਰਿਜ ਤੇ ਚੜੀ ਲੜਕੀ ਨੂੰ ਛਾਲ ਮਾਰਨ ਲਈ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ। ਉਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ ਅਸੀਂ ਹਮ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਲੂਮ ਨਹੀਂ ਹਮ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਤਰਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫੋਨ ਆਵਾ ਕਾ ਤੇ ਮਾਰੇ ਬੇਟੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਦੀਦੀ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਸਾਮਨੇ ਹੀ ਬਾਤ ਹੋਈ ਹੈ ਨਹੀਂ ਮੈਮ ਫਿਰ ਤੋਂ ਇੱਕ ਬੜੀ ਬਲੀ ਕਾਤ ਹਮ ਅੜੀ सर बात इतनी हुई है कि हमें फ़ोन आया था कि एक पेशेंट है लड़की है हाँ। जो ब्रिज पे है रेलवेज के और हाँ। वो गिरने वाली लग रही है हाँ। कि शायद वो कोई सुसाइड ना करने लग जाए हाँ। हाँ। हम तो बस उसके रेस्क्यू के लिए पहुंचे हैं हाँ। जब तक हम वहाँ पहुंचे थे तब तक वो उसे रेस्क्यू कर लिया गया था ये लड़की कहाँ की रहनी सर इसके बारे में हमें भी नहीं पता आप उम्मीद लगा लीजिए पंद्रह से सोलह साल की होगी इस हाँ हो जी और इनके माता जी घर में किसी के काम करते हैं अच्छा, काम वाली इससे ज्यादा हमें भी कुछ नहीं पता बाकी बातें आपके सामने हुई हैं सिविल हॉस्पिटल रेफर कर दिया है बाकी आगे देखते हैं चेक सर चेकअप जितना कर सकते थे वो कर लिया हमें एम्बुलेंस के तरह पाँच मिनट में वो सिविल हॉस्पिटल पहुंच जाएगी बाकी वो वहाँ देखने ठीक है थैंक यू